हेलो व्यूअर्स, दिस इज अजय, यू आर वाचिंग सचाइल अजय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, मैं बहुत दिनों से वीडियो नहीं डाल रहा हूँ। इसका दोस्तों कुछ कारण, और वो क्या कारण है वो आपको जल्दी पता चल जाएगा एक दो दिनों में। और दोस्तों, वो जानकारी आप लोगों के लिए बहुत लाभदायक होगी, तो उस जानकारी को आप जरूर जान लीजिएगा जब मैं उसका एक वीडियो बना के यूट्यूब पे अपने चैनल पे डालूं। तो दोस्तों, आज की बात कर लेते हैं। दोस्तों, आज आप जैसा कि थंबनेल और टाइटल को पढ़ के ये समझ चुके होंगे, मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ एक चीपेस्ट वायरलेस ईयरफोन की, जो कि चीपेस्ट है क्योंकि उसके लिए हमने एक तरीका अप्लाई किया है। वैसे इसकी जो रियल वैल्यू है वो ज्यादा है, लेकिन चीपेस्ट इसलिए क्योंकि हम कभी भी अगर कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो मैं आपको ऑब्वियसली कोई चीपेस्ट तरीका बता देता हूँ उसे खरीदने का, मतलब एक तरीका बता देता हूँ जिससे आप उस प्रोडक्ट को बहुत चीप यानी बहुत कम दाम में खरीद सके। दोस्तों, सबसे पहले देखेंगे इसकी अनबॉक्सिंग बाद में, क्योंकि आप लोगों को पता है पहले विश्वास करना आना बहुत जरूरी है कि क्या ये सही में 179 रुपीज का ही है। वरना आप लोग कहेंगे कि भाई पूरी वीडियो बना दी तूने, ये तो बताया ही नहीं कि खरीदा कैसे ही और प्रूफ तो दिखा दे। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको प्रूफ दिखाना चाहता हूँ। आप जैसे मेरे बगल में देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट लगा होगा जहां पे आपको इस ईयरफोन का रुपीज दिख रहा होगा 379 दोस्तों, लेकिन 379 रुपए मेरे लगे, लेकिन 200 रुपए आपको कैशबैक भी दिख रहा होगा जो कि पेटीएम दे देता है वंस अ मंथ कूपन का इस्तेमाल करने पे। पर मंथ कोई भी ऑर्डर आप करते हैं 299 रुपीज का। तो दोस्तों, कुछ दिन पहले ये वंस अ मंथ कूपन बदल गया था, जिसके अंदर बहुत बेकार ढंगा कर दिया था। 199 रुपए का प्रोडक्ट आप पे 100 रुपए का कैशबैक मिलता था, लेकिन वापस 299 रुपीज के प्रोडक्ट पे 200 रुपए कैशबैक वाला ये वंस अ मंथ का कूपन आ चुका है। तो आप इस प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। दोस्तों, इस प्रोडक्ट का जो रियल वैल्यू है वो है 329 रुपीज, जिसके अंदर 50 रुपए आपको डिलीवरी चार्ज देना पड़ता है। तो उसकी टोटल वैल्यू होती है 379 रुपीज, जिसमें अगर आप वंस अ मंथ कूपन यूज करते हैं तो आपको मिल जाता है 200 रुपीज का डिस्काउंट, और डिस्काउंट के बाद ये सिर्फ आपको मिलता है 179 रुपीज का। दोस्तों, मुझे नहीं लगता कि किसी भी वायरलेस ईयरफोन की वैल्यू 170 रुपीज होगी अगर आप कहीं से खरीदना चाहें, क्योंकि मैंने जहां भी देखा है, और ऐसी नहीं है इसकी क्वालिटी खराब है, आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी अच्छी है। अब मेरे हाथ में तो मुझे तो पता चली रही होगी, आप लोग जब इसे खरीदेंगे तो आपको पता चल जाएगा। अब दोस्तों, सबसे पहले देख लेते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, फिर कुछ और बातें जो आपको बतानी जरूरी है। तो पहले वीडियो देख लेते हैं अनबॉक्सिंग की, उसके बाद आगे की बातें करते हैं। तो दोस्तों, चलिए पहले अनबॉक्सिंग देखते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पे पेटीएम मॉल की ओर से मुझे आ चुका है ये वायरलेस ईयरफोन। तो करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो सबसे पहले तो इस पैकेट को हम फाड़ेंगे। दोस्तों, पैकेट फाड़ने के बाद आता है एक बॉक्स, पन्नी दिया गया है। दोस्तों, बिल आपको मिल जाता है यहीं पे लगा हुआ। दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे मेरे पास आ चुका है ये ईयरफोन। पैकेट इसका अच्छा लग रहा है, देखते हैं अंदर कैसा है। ईयरफोन की क्वालिटी देखते हैं। तो जैसे हमने इसको खोला तो इसके अंदर से हमें कुछ नहीं मिलता है, सिर्फ मिलता है एक इसको चार्ज करने के लिए एक यूएसबी केबल, और मिल जाता है हमें हमारा ईयरफोन। दोस्तों, ईयरफोन जब हम यहाँ निकालते हैं तो दोस्तों कुछ ऐसा ईयरफोन आपको मिल जाता है। जैसा कि हमने देखा था, इसकी जो फोटो है बिल्कुल वैसा ही है, बिल्कुल भी अंतर नहीं है। बस ये चीज मुझे फोटो के में लगी थी कि बहुत छोटी होगी, लेकिन यहाँ पे ये चीज बड़ी है, तो इससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। इसके अंदर इसकी बैटरी होती है, तो इसलिए बड़ा कर रखा है ताकि जितनी ज्यादा बैटरी होगी उतनी देर ज्यादा ये बैकअप देगा। तो क्वालिटी अच्छी है। दोस्तों, इससे पहले भी मेरे पास मैंने वायरलेस वाला लिया था, लेकिन उसके अंदर दिक्कत क्या था, गले में एक लटकाना पड़ता था, और ये है कि डायरेक्ट आप कान में फंस भी जाता है। तो आपका अगर दौड़ते समय यूज करते हैं, सुबह आप रनिंग करते हैं, तो उसके लिए बहुत बेस्ट होता है, क्योंकि रनिंग के टाइम आप ज्यादातर लोग देखते होंगे कि रनिंग में अगर आप गाने सुनते हुए भागते हैं तो ज्यादा मजा आता है। और उस टाइम अगर वो गले में आप लगा के घूमते हैं, जैसा कि पिछले वाला मैंने अनबॉक्सिंग किया था उसका, तो वो वाला उतना ज्यादा बेस्ट नहीं होता है। उससे भागते समय वो बाहर आ जाता है, गिर जाता है, या फिर उसके ये जो चीज होती है कानों में फंस जाती है, तो बहुत अच्छा रहता है। तो इसीलिए मैंने इसे मंगाया है। अब दोस्तों, आप लोगों को पता है कि इसका प्राइस मुझे सिर्फ 179 रुपीज पड़ा है। कैसे पड़ा है उसका तरीका मैंने आपको बता दिया है। सिंपली आपको वही तरीका अपनाना है, तो आपको भी ये मिल जाएगा 179 रुपीज का। इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है ये मैं आपको चेक करके बाद में बता दूंगा, रिव्यू दे दूंगा। सिर्फ ये एक अनबॉक्सिंग थी छोटी सी, जिसके अंदर मुझे मिला ये चार्ज करने के लिए यूएसबी। आपके पास जो भी चार्जर हो नॉर्मल, उसके अंदर आप इस यूएसबी को इंसर्ट करके फिर से चार्ज कर सकते हैं। बैकअप कितना देगा ये यूज करने के बाद ही पता चलेगा। क्वालिटी वाइज अच्छा लग रहा है।
जितना अगर 179 रुपीज में कोई लेगा तो कोई बुरा नहीं है, क्योंकि वायरलेस कहीं भी 179 रुपीज में नहीं मिलता है, यही पैकेट मिल जाता है बस। और सबसे अच्छी बात है कि सिर्फ एक दिन में ही डिलीवरी मुझे मिल गया, मैंने कल ऑर्डर किया था और आज मेरे पास ये आ चुका है। तो बहुत अच्छा सर्विस है पेटीएम मॉल का भी, और मुझे अच्छा लगा ये, और कैशबैक मिल जाता है, इसलिए मैं पेटीएम मॉल से शॉपिंग कर लेता, वरना कोई दूसरा और कारण नहीं। तो दोस्तों बस यही थे एक छोटी सी अनबॉक्सिंग, इसका रिव्यू मैं आपको दूंगा 1-2 दिन बाद जब मैं इसे यूज कर लूंगा, और बताऊंगा इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, बैटरी बैकअप कैसा है। दोस्तों आशा करता हूं कि आपको इस वायरलेस ईयरफोन की अनबॉक्सिंग अच्छी लगी होगी। ये छोटी सी अनबॉक्सिंग थी, बहुत दिनों बाद आया था ना, तो थोड़ा असर हो गया था, तो आपको आशा करता हूं अच्छी लगी। अब इसके बारे में कुछ बता देना चाहता हूं दोस्तों कि ये जो ईयरफोन है, अगर आपको ऐसा लगता है कि इसकी क्वालिटी खराब है, बेकार है, कोई भी मतलब रीजन लगता हो, तो मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहूंगा, आप नीचे लिंक होगा, आप वहां से जाइए, चाहे डायरेक्ट पेटीएम मॉल में ऐप में जाके इसको बाय कीजिए। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा, इस प्रोडक्ट के भी बहुत से अलग अलग सेलर जो अलग अलग प्राइस रखते हैं, तो कुछ ज्यादा प्राइस भी होगा, तो देख लीजिएगा जहां 329 रुपीज लिखा हो उसी पे जाए और 50 रुपए डिलीवरी चार्ज लेके ही इसको ले ऑर्डर कर दीजिए। आपके पास पेटीएम में बैलेंस होगा, कौन सा अमाउंट का ओपन यूज कीजिए, मंगाइए इसे। अगर आपको किसी भी ढंग का परेशानी होता है तो वापस करने का आपको पता ऑप्शन होता है, सेलर आपको देता है 15 दिन का रिटर्न पॉलिसी, तो यूज कीजिए। अच्छा लगा तो ठीक है, नहीं तो वापस करने में आपका क्या जाता है, पैसा तो आपको वापस मिल ही जाएगा। तो बस यही है दोस्तों, एक बार इस्तेमाल जरूर कीजिएगा, बहुत चीप है, और वायरलेस की जरूरत बहुत ज्यादा पड़ती है अगर आप ट्रेवलिंग करते हैं। क्यों? क्योंकि जब भी आप ट्रेवल करते हैं यार, ये तार जो होता है ना, बहुत ही भद्दा लगता है, सच्ची बताता हूँ, और सबसे ज्यादा बस में होती है, मुझे बहुत दिक्कत होती है, इसीलिए मैंने ऑर्डर किया। मेरे पास एक ईयरफोन था, फिर भी मैंने इसे ऑर्डर किया। वो गले में इससे पहले वाला था, वो थोड़ा ऑड सा लग जाता है, क्योंकि अगर आप उसे तेज भागते तो वो निकल जाता है या कानों से निकल जाता है, तो उतना ज्यादा अच्छा नहीं था, उसकी साउंड क्वालिटी उतनी बढ़िया नहीं थी, लेकिन इसकी है। तो आप लोग जरूर लीजिएगा, और अगर अच्छी ना लगे तो वापस कीजिएगा, हमारा कुछ नहीं जाएगा, आपका भी कुछ नहीं जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी, और आपके भाई ने एक वीडियो बिगाड़ने की कोशिश की थी एक सॉन्ग के ऊपर, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और आई कार्ड में भी उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो उस वीडियो को एक बार जरूर देखिए, वो मेरा दूसरा चैनल है, बहुत मेहनत लगी थी उस वीडियो को बनाने में, शूट करने में, एडिट करने में, तो जान निकल गई थी। तो आप लोग उस वीडियो को एक बार जरूर देखिएगा, और अगर आपको अच्छा लगे तो उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, और इसको भी ऑब्वियसली कर ही लीजिएगा। दोस्तों इसी के साथ आप लोगों से कहना चाहता हूँ कि अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, ये ईयरफोन अच्छा लगा तो भी लाइक कीजिएगा, और इस चीपेस्ट ईयरफोन का प्राइस अच्छा लगा तो भी लाइक कीजिएगा। सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को नोटिफिकेशन बेल ऑन करने के साथ, क्योंकि अब मैं रोजाना वीडियो डालूंगा, और उसका नोटिफिकेशन आपको तभी मिलेगा जब आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिएगा। और कमेंट करके बताइए दोस्तों को कोई भी किसी भी प्रकार की मदद चाहिए तो आपका भाई तत्पर है, यानी आपके लिए हमेशा हाजिर है। कमेंट कीजिए, दिक्कतों को बताइए, मुझे अगर कोई सजेशन देना हो तो प्लीज दीजिए, रिक्वेस्ट है, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट की बहुत जरूरत है मुझे, और आप लोगों का सपोर्ट बना रहेगा तो फिर बहुत अच्छी बात है मेरे लिए। और शेयर कीजिए इस वीडियो को हर जगह, जहां भी आप मौजूद हो, हर प्लेटफॉर्म पे, मतलब जहां भी आपकी मौजूदगी को दर्शा सकते हैं आप, उस प्लेटफॉर्म पे मेरी वीडियो शेयर कर दो यार, यही रिक्वेस्ट है आप लोगों से। तब तक ले धन्यवाद, जय श्री राम, भारत माता की जय, स्तन बाय बाय। बज गया बाजा लबन दे बहाने कहंदी कोल